क्या आप मेरे बंदर पापा हो? नहीं। क्या आप मेरे बंदर पापा हो? नहीं, मैं तेरा पापा नहीं। क्या आप मेरे बंदर पापा हो? हाँ बेटे, मैं ही हूँ तेरा बंदर पापा। अरे वह, मैं तो असली रूप में आ गया। क्या आप मेरे बिल्ली पापा हो? नहीं, मैं तेरा बिल्ली पापा नहीं हूँ। क्या आप मेरे बिल्ली पापा हो? हाँ बेटे, मैं ही हूँ तेरा पापा। अरे मुझे तो मेरा रंग वापस मिल गया। क्या आप मेरे पापा हो? हाँ बेटे, मैं ही तेरा पापा हूँ। अरे वह, मुझे भी मेरा रंग वापस मिल गया। अगर आप भी अपने पापा से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें।